अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मलक जापान। कुछ दिन पहले मैंने अमेज़ोन पे ड्रोन ऑर्डर किया हुआ था जो कल का पहुंचा हुआ और मैं अनबॉक्सिंग नहीं कर सका। चलो आज इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। सबसे पहले इसकी ये टेप उतारेंगे, ये हाथ से उतर जाएगी। अमेज़ोन की जो पैकिंग होती है वो हाथ से जो है टेप उतर जाएगी। ये जी हमारा ड्रोन, चेक करें। ये जी हमारा ड्रोन है HS700E। मैंने इंटरनेट पे चेक किया था, जो न्यू कमर है उनके लिए बहुत ही अच्छा ड्रोन है ये। अब इसको भी खोलते हैं जी, इसको भी प्लास्टिक को उतारते हैं। ये चेक करें, देखने में तो बहुत बड़ा लग रहा है। ये मैंने इसलिए ख़रीदा कि मैंने इंटरनेट पे चेक किया था, क्योंकि मैंने देखा कि जो न्यू कमर है उनके लिए कौन सा ड्रोन अच्छा रहेगा, तो इसका रिज़ल्ट यही आ रहा था। है भी सस्ता, 4 मान का लिया ये मैंने। 4 मान तकरीबन पाकिस्तानी 60 से 65 हज़ार बनते हैं। बैग है, इसमें से निकालेंगे जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या बात है, इसकी पैकिंग बहुत ही अच्छी है। ये है जी हमारा ड्रोन। चेक करें, ये कैमरा लगा हुआ है। ये कैमरा घूम भी सकता है, नीचे से इधर तक आ सकता है, 380 डिग्री पे जा सकता है ये जिसके पर है। अभी ये लगाते हैं, लग गए ठीक, नहीं तो रहने देंगे। ये है जी एंटीना। ये मोबाइल का होल्डर है, इसको मोबाइल को यहाँ रख सकते हैं। ये होल्डर आ गया मोबाइल का, सही है। इसको उतार लेते हैं। यहाँ सेल डालेंगे। काफ़ी ऑप्शन है इसमें, वो जब चलाएंगे तब पता चलेगा कि कैसे चलाना है इसको। उसके बाद है ये 2 बैटरियाँ इसकी, 2 बैटरियाँ दी हैं इसमें। यहाँ लगेंगी बैटरियाँ, अभी लगा के चेक करते हैं। ये लग गई, अभी एक को स्पेयर रहने देंगे। उसके बाद ये डाटा केबल है। ये पेचकस है, पता नहीं किस चीज़ के लिए। ये डाटा केबल है बैटरी चार्ज करने के लिए। ये गैलेक्सी फ़ोन की तो सेम है इसकी डाटा केबल में। सही हो गया जी। अभी हम इसको थोड़ी देर तक जो है ना बाहर जाके उड़ाएंगे, फिर आपको वीडियो दोबारा बताएंगे। अभी तक के लिए यही है फ्रेंड्स। अभी मैं बाहर आ गया, अभी इस ड्रोन को उड़ाएंगे, चेक करते हैं उड़ता है कि नहीं उड़ता।